खुदारा मेरी ये वीडियो गौर से देखें और इनको दूसरों तक पहुंचाएं। यहाँ पे लोगों के घर उजड़ गए हैं, लोगों के जेवरात, लोगों के कीमती सामान, लोगों के जानवर, हर चीज़ सैलाब में बह गई है। इस टाइम पे अगर अल्लाह ताला ने आपको इस सैलाब के हिसाब से महफूज रखा है तो सबसे पहले आपको अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए कि इस हिसाब से आप महफूज हैं। दूसरे नंबर पर अगर आपको कोई भी कीमती सामान जो है अगर आपके पास आता है तो बजाय उनको जेबों में डालने के या उसको घर लेकर जाने के, इस टाइम पे इंसान भी बने और मुसलमान भी बने और अपना फ़र्ज़ अदा करें, किसी उलमा इकराम से रब्ता करें और जो इस्लाम के मुताबिक जो असल ओनर है उस तक जो है उसका सामान जो है पहुंचाया जाए। ऑलरेडी ये लोग बेचारे बहुत ज़्यादा सैलाब ने इनको बर्बाद करके रख दिया है, तो आपका फ़र्ज़ बनता है कि आप इस टाइम पे उन लोगों की मदद करें। दूसरे नंबर पे मैंने देखा है कि अक्सर औकात वीडियोस में जितने भी नायाब जानवर हैं वो जंगलात से उठ के जो है वो हमारे शहरों में आ गए हैं पानी में बह के। तो इन जानवरों को ज़बह करने के या बजाय घर में लेके जाने के, जो वाइल्ड लाइफ का हमारा डिपार्टमेंट है उनको आप कॉल करें, उनको बताएं कि इस किस्म का जानवर जो है वो हमारे पास है, तो वो आके आपको वो जानवर लेकर अपनी कस्टडी में ले जाएंगे। तो ये एज ए कौम आपका ये फ़र्ज़ है कि इस तरह के जो अच्छे काम जो है इस सैलाब के टाइम पे वो करें बजाय के लूट मार करने के। और ये मेरा पैगाम ऑलरेडी जो है काफ़ी लोगों ने सुना भी है, आप मेरे चैनल पे भी जाके देखें किस तरह से मैंने सैलाब के ऊपर वीडियोस बनाई हैं। तो इस वीडियो को भी आप शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे फ़ायदा उठाएँ। अल्लाह हाफिज़।